पाकिस्तान के बाद जब चीन और पाकिस्तान में दोस्ती के रिश्ते मजबूत हुए तो इस शहर की आज सरेनो तामीर की गई। 3 मई 1962 के मुआहदे के तहत 1969 में शहरा रेशम का वो हिस्सा बहाल हो गया जो पाकिस्तान की शुमाली सरहद तक आता था। इसके साथ ही इस कदीम शहरा की दोबारा तामीर का आगाज हुआ। इस अजीम शहरा को दुनिया का 8वां अजूबा कहा जाता है। दोस्तों, इस सड़क की तामीर ने दुनिया को हैरान कर दिया क्योंकि एक अरसे तक